बताओ, मैं क्लास 8 का छात्र हूँ। मैंने वर्किंग मॉडल बनाया है सेंसर के द्वारा, बिना सेंसर के द्वारा। ये आजकल हाथ से ज्यादा होते हैं, तो मैंने ऑटोमेटिकली विदाउट सेंसर यूज मॉडल बनाया है। ये इसमें मैंने ज्यादा कुछ नहीं, यहाँ पर मोटर और 2 कनेक्टर और प्लेट्स लगाए। जब दोनों प्लेट्स टच होती हैं तो ये फाटक बंद हो जाता है। तो अब मैं आपको बताता हूँ, जब ये ट्रेन आने से पहले 2 किलोमीटर पहले ही फाटक बंद हो जाएगा, और जाने के बाद रेल जब पूरा क्रॉस कर जाएगी फाटक को, तब उसके बाद फाटक खुल जाएगा। अब मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये देखिए, फाटक बंद हो गया है, और यहाँ पर जाते ही फाटक खुल गया है। एक बार और करके दिखाओ, फाटक बंद और खोल के दिखाओ। गुड मॉर्निंग सर। यहाँ पर फाटक बंद हो गया, और जब ट्रेन इसे पूरा क्रॉस कर जाएगी तो फाटक खुल जाएगा। थैंक यू।